السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی حضرت, میں حافظ محمد خان بول رہا ہوں, تھوڑا سا آپ سے بات چاہتا ہوں. یہ جو دعوت اسلامی کا پروگرام ہے حضرت, کیا یہ صحیح اور حق کے اوپر چل رہا ہے؟ کون سا پروگرام؟ ہم لوگ بھائی اپنے کام میں لگے رہتے ہیں, دیکھ تو پاتے نہیں کیا پروگرام چل رہا ہے. اب حضرت علماء اکرام کو مقدس پتھر کہہ رہا ہے, کہیں قور سلام دعا تعارف سب کچھ ختم کر کے صرف ہاتھ چومو اور آگے بڑھ جاؤ. مولوی الیاس اتاری کا قول سراسر حدیث شریف کے فرمان کے خلاف ہے. وہ کون سی حدیث شریف ہے جس کی کھلم کھلا خلاف ورزی مولوی الیاس اتاری نے کی ہے؟ قارئین جو ہے چاہتے ہیں حضرت آپ سے رہنمائی. اب جیسے منہ مبارک خود کا میلاد پڑھوا رہا ہے, اپنے داڑھی کے بالوں کو منہ مبارک کے تقسیم کروا رہا ہے. ہاں سب خود ستائی کی باتیں ہیں, اس حد تک تو نہیں ہونی چاہیے. حضرت تھوڑی بہت نہیں, بڑے پیمانے پہ ملت اسلامیہ کو نقصان ہو رہا ہے. آپ جیسے لوگ اگر خاموش رہیں گے تو امت کو صرف نقصان ہے. اور کچھ نہ کچھ تو لوگ بھائی رد کرتے ہیں, لیکن اب ہم لوگ بہت زیادہ یہ سوشل میڈیا یا اس سے جڑے ہوئے نہیں ہیں, تو بہت ساری چیزوں کی جانکاری ہو بھی نہیں پاتی کہ کیا ہو رہا ہے کیا کرنا ہے کیا نہیں. حضرت اس وقت اتنا یعنی گھنونا کھیل کھیل رہا ہے, یہ اس کے مضر اثرات صدیوں تک مذہب اسلام اور جماعت اور مسلک اعلی حضرت کے پیروکاروں کے دلوں پر چھریاں چلتی رہیں گی اگر اس وقت اس کے اوپر کچھ کنٹرول نہ دیا تو. کوئی بھی بات جو ہے اپنے علاوہ دوسرے کی وہ سننے کو تیار نہیں, یعنی قرآن و حدیث کے حوالے نہیں دیتا اب وہ. اگر کچھ سننے میں آیا تھا کہ کیا ہے وہ ان کی جو تاریخ ولادت ہے اس حوالے سے اور ہاں, تو اس پہ تو لوگ رد کیے بھی تھے بہرحال, اور بہت سارے لوگوں نے اس کی کھل کر تردید کی تھی, لیکن اب پھر یہ بھی آ جاتا ہے کہ شاید یہ ان کی طرف سے نہیں ہے اور ان کے جو ماننے جاننے والے ہیں ان میں کوئی آگے بڑھ کے اس طریقے کر دیتا. حضرت اس کو خود کو تو سب کچھ معلوم ہے. ابھی ایک ویڈیو کلپ جو ہے چل رہی ہے جس میں ان کا وہ مرید جو ہے کھڑے ہو کے ہاتھ جوڑ کے وہ بڑا رو رہا ہے, لیکن وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ بھیا یہ تم کر کیا رہو, اللہ سے تعلق پیدا کرو, اللہ کے لیے رو دھو, تم میرے لیے رو رہا ہو, لیکن وہ خاموش. اور بہت ساری چیزیں ہیں میلاد کے معاملے میں جو ہے کھلے طور پہ وہ اپنا میلاد پڑھوا رہا ہے. ہاں تو اس میں ایسا کر لیجئے کہ جو کچھ بھی آپ کی نظر میں ہوں مطلب خلاف شرع باتیں, اس کا ایک استفتہ مرتب کر کے جو بڑے دار لکھتا ہیں اپنے اہل سنت کے سب کے پاس بھیجیے. جی جی اور کیا کر سکتے ہیں اس کے علاوہ, جو بھی چیزیں ہیں مطلب آپ کی نظر میں. جی جی اب یہ ہے کہ لوگ غور کریں گے کہ ہاں واقعی وہ شرعی مواخذات کی زد میں ہیں کہ نہیں. بالکل, رئیس القلم مناظر اعظم اہل سنت حضرت علامہ ارشد القادری صاحب, مفتی اعظم تاج الشریعہ حضرت علامہ مفتی احمد رضا خان صاحب جو ہیں اختر رضا صاحب نے اپنی تائید واپس لیے لکھت میں. لوگ اس وقت آنکھیں بند کر کے دعوت اسلامی کا جھنڈا اور ہرے امامے ان کے اوپر جو ہے ناچ رہے ہیں. کہاں سے بول رہے ہیں؟ میں حضرت یہ گناہ کے قریب میں ہے کریم آباد, وہاں سے بول رہا ہوں میں. اچھا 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 اچھا, کہاں مہاراشٹر میں پڑتا ہے؟ نہیں حضرت مدھیہ پردیش میں. اچھا اچھا مدھیہ پردیش, ٹھیک ہے, تو یہی بہتر ہے. جو حضرت صفحہ 27 کے اوپر لکھ رہے ہیں, قبرستان میں ہوئے دعوت اسلامی کے اجتماع میں شریک تھا مگر امیر اہل سنت کا بیان شروع ہونے میں تاخیر کے سبب میں اکتا کر چلا گیا. نماز فجر کے بعد جب سویا
तो ख्वाब में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया, ए नादान, लांडी के कब्रिस्तान में आज रात जो इज्तिमा हुआ उसमें जितने लोग आखिर तक शरीक रहे उन सबको बख्श दिया गया, अगर तू भी आखिर तक शरीक रहता तो तेरी भी बख्शिश कर दी जाती। ये किसी ने अपना ख्वाब बयान किया है? और साहब ये इसमें किताब के अंदर लिखा है, फैजान सुन्नत किताब का नाम है, सफा नंबर 27 के ऊपर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी भी है, और यानी शफात का मर्तबा पूरी दुनिया के उलमा किसी जमात से ताल्लुक रखते हों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शफी उम्मत कहा जाता है, और इस बदबख्त ने जो है अपने इज्तिमा में शरीक होने वालों की सब मगफरत कर दी। हाँ, लेकिन अपने से ये आपके हिसाब से है, लेकिन भाई कोई हमारे पास इसके रद्द की दलील भी तो नहीं है, कैसे जो है अर-रहमान के अंदर अल्लाह ताला कह रहा है कि जितना भी जितनी मेहरबानियां हो सकती है, रहमान का मतलब रहमतें सिर्फ अल्लाह के इख्तियार की चीज है, ये बंदों को नहीं दी किसी को भी, सिफाए शफी उम्मत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। हर जो जमात का बड़ा मुबल्लिग है, अमीर है, जिम्मेदार है, वो अपने आप को यही तो साबित कर रहा है, कुरान और हदीस नहीं बता रहा वो। हाँ, इस तरीके खुद सताई वाली बातें मैंने कहा कि ये सब ठीक नहीं है, जिससे जो है आदमी के अंदर थोड़ा सा उज पैदा हो और अनानियत जोश मारे। लेकिन अब ये चीज है कि भाई कोई अगर बयान भी करे तो हमारे पास जो है इसकी क्या दलील है कि भाई उसने ख्वाब नहीं देखा होगा और नखाब ये मतलब, अब एक जगह वो ख्वाब बयान कर रहा है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज एक गैर आदमी से, और वो उसमें जो है टीवी के ऊपर जो है बाकायदा नशर कराइए, हजरत अल्लामा ताजुद शरिया रहमतुल्लाह अलैह ने जो है उसकी तर्दीद भी की और बड़ा उसके ऊपर एतराज किया था। अच्छा, किस ख्वाब पर? ये इलियास अत्तारी को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो देखे हैं और कह रहे हैं आप ख्वाब उस पे हैं, टीवी से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज इलियास कादरी से आवाज। हाँ, तो वो तो उसकी तर्दीद की जाएगी, जाहिर सी बात है भाई, वो तो भाई काबिल रद्द है वो तो, इतनी मतलब तोहीन कर रहा है। लेकिन इसके बाद बात आ गई ना जी, जब वो खुद ही जो है एक आले लह है, तो उस आले लह से कैसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज आ सकती है, और जो है मतलब नाकाबिले कबूल। तो हजरत ने फरमाया बहुत बेहतर। अब वो बार बार तोबा का एक ढोंग करता है, फिर इसके बाद वही तोहीन वही हरकत कर देता है। पर पैर कितने जमात है और सब फैले हुए हैं, तो जाहिर है कि उनके भी मानने वाले हैं, तो इतना तो कुछ ना कुछ तो नाकर्दनी करेंगे ही, इसलिए कि इतनी बड़ी तंजीम है, पूरी दुनिया में लोग फैले हुए हैं तरह तरह से, उससे लोग वाबस्ता हैं, कुछ जो है जाहिल, कुछ क्या ज्यादा जाहिल किस्म के लोग हैं जी, तो कुछ ना कुछ जहालत तो करते हैं। तो भाई कीजिए आप की अपनी नजर में जो मतलब शरी मुआवजे के काबिल चीजें हैं उनको लिख करके बहली शरीफ है, मुबारकपुर है, और दीगर जो बड़े इदारे आपकी नजर में हों यहाँ भी भेज सकते हैं तो भेजिए। हजरत उस्तादुल असातिदा हैं, मुफ्ती आजम हजरत निजामुद्दीन साहब, अंदाजा लगाइए आपके सामने ये शख्स जो है उरूज पकड़ा है। ज्यादातर इश्क रसूल के छल कपट धोखा दगा और रियाकारी के दाम में फरेब का शिकार जो है लोगों को करता है। आप तो बड़े मतलब बहुत बड़े जो है उलमा के उस्ताद हैं, उस्तादुल असातिज़ा हैं आप, अब मैंने बताया नहीं भाई, हम लोगों का बहुत ज्यादा उससे मीडिया से ताल्लुक है नहीं, ये सब टीवी वगैरह पर ही इन लोगों का चलता होगा आता होगा। अब ये सफा 31 पर देखिए, एक यमनी का मदनी इंकशाफ, एक जगह खड़े हुए थे
कि एक यमनी बुजुर्ग ने आकर हमको सलाम किया और नहायत पुरकपाक तरीके से मिले। वो हमारे सब जो अमामे शरीफ को देखकर बहुत खुश हो रहे थे और उन्होंने टोबी ओडी इंग्लिश में पूछा कि आप लोगों के अमीर कहाँ हैं, क्योंकि अमीर अहले सुन्नत मौलाना अलिया कादरी साहब उमरा करके रुख्सत हो चुके थे, इसलिए हमने उनको बताया कि वो जा चुके हैं। उस पर उन्हें ज़ियारत से महरूमी पर अफसोस हुआ और उन्होंने बताया कि मैंने ख्वाब में अपने आप को मस्जिद अल हराम में पाया, इतने में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और मेरा हाथ पकड़कर मुझे काबे शरीफ के दरवाजे पर लाए। वो काबे शरीफ का दरवाजा खुल गया, मैं सरकार आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अंदर दाखिल हो गया। वहाँ एक शख्स अपने सर पर सब्ज़ अमामा पहने बैठे हुए थे, उनकी तरफ इशारा करके सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये दावत इस्लामी के अमीर मोहम्मद इलियास कादरी हैं। अब आप बताइए, यानी ये बैठे हुए हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हैं। ना ये तो सब इस पर जो है मतलब उलमा ने गिरफ्त भी की इस तरीके के जो उनके बहुत सब ख्वाब हैं कि ये सब उसको जब्त तहरीर में लाना बयान करना और उससे कामखा के लिए जो है तशहीर का सामान बनाना, तो उसकी तो उलमा ने बहरहाल तफ्तीश की है। सगे अख्तार लिखा है, बताइए आप, नियाज अहमद सुलेमानी कादरी हैं। तो हजरत ऐसे शख्स से अब इस वक्त आपका पैगाम क्या है, क्या ऐसे शख्सों से मुरीद हुआ होना चाहिए या बाइकाट करना चाहिए? देखिए जो हैं, मैंने कहा नहीं कि जो आपके शरई मुआखजात हों उनको लिख करके भेजिए, जो है बड़े जो हैं अपने अहले सुन्नत वल जमात के दारुल इफ्ता, हाँ उनके पास वो दे देंगे हुक्म जो है उसके मुताबिक अमल किया जाए। अब हजरत आप थोड़ी रहनुमाई फरमाएं, लोगों तक हक पहुंच जाए, बस हमारा मकसद ये है, हमें किसी से कोई मतलब नहीं, कुरान और हदीस की रोशनी में। हाँ ठीक है, तो वही है कि मतलब भेजिए जो आपके वो हों जी, उसको इंशाल्लाह लिखा जाएगा। नहीं हजरत आप मतलब अभी अपने जबान से जो है इतना बता दें कि इस शख्स से मतलब बैठ हुआ जाए या नहीं? नहीं तो आप देखिए सब मतलब सबूत शरई चाहिए हमारे पास ना जी, सबूत शरई। मैं आपके बयान से सबूत शरई ये जो अभी मैंने आपको ख्वाब पढ़ के सुना है, ये किताब इसी शख्स ने लिखी? हाँ तो सही है, ख्वाब हो गया, लेकिन और लिखा हुआ ऐसी नहीं है कि इससे आप कोई मतलब हुक्म लगा देंगे, इसलिए कि भाई या इसमें है ये जरूर कि हुजूर खड़े हैं और मतलब वो बैठे हैं, बैठा हुआ है बताओ। हाँ मतलब ये इससे एक तरह से थोड़ा बेअदबी का शायबा जरूर होता है, लेकिन ये है कि बड़े अपने छोटों को नवाजते भी तो हैं। अब ये अगर काम देवबंदी करते हैं तो अपन फौरन जो है उनके ऊपर कुफर का फतवा लगा देते हैं। नहीं नहीं, इस पर कौन कुफर का फतवा लगा देगा, मैं इस साहब की बुनियाद पर आप कहीं से भी रुझू कर लें, मैं इस बुनियाद पर नहीं। हाँ ये है कि और कोई ऐसी बात हो तो उस पर औकाब कोई हुज्जत शरिया तो है नहीं कि उसको मान ही लिया जाए कि हाँ ये सही होगा। तो हजरत देवबंदियों की किताबों में भी सिर्फ तहरीरी तौर पर ही है, ज़ाहिरी शरई एतबार से मतलब वो ऐसे नहीं थे कि वो बिल्कुल अलल ऐलान जो है कोई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी कर रहे हैं, उनके ऊपर भी हुक्म नहीं लगेगा? नहीं क्यों नहीं लगेगा हजरत, ये तहरीरी तौर पे मैं आपको किताब पढ़ के सुना रहा हूँ फैजान सुन्नत जो बंदे की खुद की। दोनों में फर्क है ना, बहस कर रहे हैं, दोनों में फर्क है ना, वो जो है उनकी इबादतें कुफरी हैं, ये इबादत कुफरी है, इसमें कौन सा कुफर है आप बताइए। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह मुबारक पूरी दुनिया का तसव्वुर कहाँ जाता है? अब ये मीलाद खुतबा पढ़वा रहा है जश्न ईद मीलादुन नबी के मौके के ऊपर और अपने दाढ़ी के बालों को लोगों में तकसीम कर रहा है और कह रहा है मुंह मुबारक। चलिए ठीक है, एक मुसलमान से ताल्लुक है, इतना खुद सताई वाली बात नहीं होनी चाहिए, लेकिन कह ही दिया, एक मुसलमान की दाढ़ी का हिस्सा तो है ना, दाढ़ी तो मोहतरम है ना, तो उसमें कुफ्र कहां से अफजलुल अंबिया हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी, अफजलुल अंबिया पूरे दुनिया के अंदर आपसे अफजल और बरतर और बुजुर्ग कोई भी नहीं है। ये तो
दीन का बुनियादी और जरूरी अकीदा है, इससे कहाँ किसको इनकार है या यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम और मर्तबा आप अल्लाह ताला अपने महबूब की आवाज से अपनी आवाज है नीची रखो, वो हम तकाबुल कर रहा है, मुकाबला कर रहा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुंह मुबारक तो इलियास सत्तारी के भी मुंह मुबारक तकसीम किए जाओ। नहीं तो ऐसा अगर कोई ये कहे अपनी जुबान से कि इनके मुए मुबारक हुजूर के मुए मुबारक के बराबर हैं या इनके मुए मुबारक हुजूर के मुए मुबारक से अफजल है मुआजल्ला, तो ये तो कुफ्र होगा हजरत, ये सिर्फ बाकी रह गया, बाकी इस वक्त अगर आप तो बाकी रह गया है तो ना, अगर देखो तो हालात यही है, नहीं जा रही है लोगों का कि हमारे अक्का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे नबी हैं, अब तो डायरेक्ट इलियास सत्तारी और जिस दिन जुबान पर उनके आएगा और जो है और ये कलमा जुबान से जारी होगा तो उस पर किसी को जरा तामुल या कोई तवक्कुफ नहीं होगा जिस दिन जो है किसी ने जो है कहा। लेकिन अब यह है कि भाई ऐसा तर्ज अमल इख्तियार कर रहे हैं जिससे एक मुआजने वाली बात समझ में आती है और आदमी का दिमाग जो एक मुआजना करता है तो आदमी का अपना दिमाग है। लेकिन इज्तिमा का जो मैंने आपको हवाला दिया, बख्शिश का सर्टिफिकेट मिल गया इसको जिसने सबकी जो है मगफरत कर दी। अरे तुम तो मगफरत आखिर अपनी जाती कुव्वत और ताकत से की, और इज्तिमा में शरीक होने वालों के बारे में कह रहा है कि जिस शख्स ने आप इज्तिमा में शरीक होना आखिर नेक काम है कि नहीं है, इज्तिमा में शरीक होना नेक काम है कि नहीं आप बताइए। तो ये तो देवबंदी भी कर रहा है, तबलीगी जमात वाले भी कर रहा है, तो तबलीगियों पर इसलिए थोड़ी हुक्म कुफ्र है, इसलिए थोड़ी हुक्म कुफ्र है। हुक्म कुफ्र जो है तो आपको इबारतें मालूम है किस बुनियाद पर कुफ्र का हुक्म दिया गया है, अशरफ अली पर, कासिम नानोत्री पर, खलील अम्बेटरी पर, रशीद अहमद गंगोही जो असातीन अरबा हैं, इनकी इबारतें आपको मालूम है कि किस पर हुक्म कुफ्र दिया गया है। मसला ये है असल में कि जो अहमद रजा खान को मानने वाले हैं उनके लिए सारी गलतियां जो हैं वो माफ है, बाकी देवबंदियों के लिए वो कितने ही नेक काम कर ले उनके लिए जो है बायस है, पकड़ का बायस है वो। नहीं तो उस टाइप की गलती ये अपना है इसलिए इसके लिए सारे माफ। नहीं भाई आप समझ नहीं पा रहे हैं, जैसे दोनों का कैसे आप मुआवजना कर रहे हैं। कासिम नानोत्वे ने सरकार सलाम के खातमुन नबीन होने का साफ इनकार किया, अशरफ अली थानवी ने मुबारक को जाने, बाकी खातिम नबीयीन के ऊपर जितनी कॉन्फ्रेंस है उन लोगों ने, जितनी किताबें उन्होंने लिखी हैं खत्म नबुव्वत के ऊपर, अहले सुन्नत और बरेलवी हजरात के यहाँ नहीं है, पूरी दुनिया के अंदर के सामने अगर खड़े हुए हैं तो उलमा देवबंद हुए हैं, उससे क्या फर्क पड़ता है। एक देख जो है बेहतरीन जो है वो हो और उसमें आप एक कतरा जो है निजाशत मिला दें तो सब नजीसी हो गया ना। हजरत मुफ्ती निजामुद्दीन साहब मतलब कॉन्फ्रेंस करें इजलास करें उससे क्या फर्क पड़ता है भाई, वो तो तरदीद नहीं करते हैं ना या उस बुनियाद पर तकफीर नहीं करते हैं ना। अब मदनी चैनल को जो लोग देखेंगे उससे जन्नत मिलेगी ये लिख रहा है। अबे ये सब चीजें तो उनकी काबिल एतराज हैं, हाँ ये चीजें इसकी कोई ताइद नहीं करता है, ठीक है। मदनी चैनल नारे दूदख से अमा दिलवाएगा इंशाअल्लाह, आपको बागे जिना दिलवाएगा। लेकिन अब ये है कि आप जो है इनका मुआजना जो है उनसे कर रहे हैं तो उनके जो कुफरियात हैं वो यकीनी हैं और बिल्कुल उसमें किसी ताबील की कोई गुंजाइश नहीं, थोड़ा अपने के साथ तो रियायत बरती जाती है। नहीं रियायत का है भाई, रियायत क्यों बरती जाएगी हजरत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस शख्स को दीदार हो रहा है वो दोजख में जा रहा है, उसकी बख्शिश नहीं हुई वो बख्शिश से महरूम हो गया, बाकी सबकी जो है मगफरत हो गई वहाँ लांडी के अंदर। इज्तिमा में जितने लोग शरीक हुए, अब आप भी कह रहा होगा भाई इज्तिमा में जाना बिल्कुल सही है, जाना जरूरी है, लेकिन वहाँ आदमी कुछ भी कह दे और ये कई मौकों के ऊपर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साहबा इकराम रज़ियल्लाहु ने पूछा है या रसूलुल्लाह एक मौके के ऊपर, तो ये कहा है कि आपकी अल्लाह की रहमत से बख्शे जाएंगे। देखिए आदमी जो है अपना नतीजा निकाल रहा है, वो नतीजा जो आप निकाल रहे हैं उसको अगर वो अपनी जुबान पर लाए और उसका इल्तजाम करे उसको माने तो उसके कुफ्र में जरा बराबर शुबा नहीं,
यानी दुनिया के अंदर लाख इबादतें नमाजें तमाम नेक काम कर लें, लेकिन अल्लाह की रहमत के अलावा इंसान की बख्शिश नहीं होगी। मतलब कोई जैद बकर अमर ये नतीजा निकाल रहा है ना कि भाई इस तरह हो गया तो गोया वो हुजूर से अफजल हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया जब साहबी रसूल ने कहा या रसूलुल्लाह आप भी, कहा हाँ मैं भी अल्लाह की रहमत से जो है जन्नत में जाऊंगा। ये साफ लफ्जों में फरमाया। अब यहाँ तो ये मसला ही नहीं है अल्लाह की रहमत का, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत का। अब तो इलियास अत्तारी और ये क्या अल्लाह के गिरोह के लोग जो है कई बख्शिश करा रहा हूँ माशाल्लाह, इज्तिमा गाँव में लोगों को इकट्ठा कर लें। अरे भाई उनका इज्तिमा जो है या उनका इलाज अल्लाह की रहमत से हटकर हुआ क्या, तो उसको अल्लाह की रहमत से क्यों आप अल्लाह और रसूल का तो ये हवाला ही नहीं दे रहा है। वहाँ तो सबक पढ़ाया जा रहा है इमाम आला हजरत का। नहीं ये आप अपने तौर पे नतीजा निकाल रहे हैं भाई। नहीं नहीं हजरत कुरान हदीस की बात आप बिल्कुल एक नहीं एक हजार जगह मैं आपको सबूत के तौर पे दिखा सकता हूँ। मैंने खुद देखा कि जुमे की नमाज अब वहाँ कोई मतलब तस्करा नहीं होता, सिर्फ अहमद रजा खान का, फाजिल बरेलवी का, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तस्करा नहीं। खुतबे से पहले जो तकरीर होती है बिल्कुल क्या इससे खराबी क्या हो गई, मतलब अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु का कोई हवाला नहीं, कोई तज़किरा नहीं। जितने आइमा इमाम ज़ैनुल आबिदीन इमाम बाकर किसी का तज़किरा नहीं। मुनकिर है जब बरसरे आम ये ऐलान किया जाता है कि आला हजरत अली रहमा उनके गुलामों के गुलामों गुलामों के गुलामों 20 दफा जो है इजाफत के साथ खाके पाके बराबर नहीं, तो जब आदमी ये कह रहा है तो लाख उनका तस्करा करे उससे नतीजा निकालना तो जाहिलाना नतीजा है। असल जो बुनियाद है हमारे दीन की मजहब की कुरान और हदीस की अल्लाह और रसूल से मोहब्बत की वो इसमें कमी नहीं आ रही। नहीं उसको कैसे ये तारीख के साथ यही हो रहा है। आप देखिए कह रहा है यानी उस बंदे का तसव्वुर ही नहीं कि अल्लाह मफरत करने वाला है। मिला वजह बहस पे आमादा है। देखिए अब्दुल सत्तार हमदानी साहब जो हैं दावत इस्लामी ये कलमिया आप ये किताब को देख लें। चीज़ है वो चीज है भाई, मैं तो कह रहा हूँ ना कि लोग जो है तर्दीद कर रहे हैं उलमा जो है उनके आप जो तो ये कह ही नहीं रहे कि हाँ ऐसे लोगों से जो है बचा जाए, ऐसे लोगों से जो है मुरीद ना हुआ जाए बैत ना किया जाए। अब ऐसे लोगों से बैत जाहिर है कि भाई अब हमारे पास नहीं सबूत शरई है तो हम कैसे जो है मना करते। ये जो मैंने आपको हवाले दिए अब्दुल सत्तार हमदानी साहब ने जिस कर और उससे जो है मेहनत करके और उन्होंने ये किताब लिखी है दावत इस्लामी ये कलमिया, आप जरा इसका मुताला तो करो, इस हकीकत को तो देखो। अरे भाई अपना काम है जो कर रहे हैं ना, जो हम लोगों का काम है पढ़ाने लिखाने का वो पढ़ा रहे हैं। अब ये थोड़ी है किए कि आदमी के जो है पीछे सब लग जाए। चलिए कुछ लोग कर रहे हैं, चलिए फर्ज कफाया है आप मानेंगे ना इसको। जी जी फर्ज आयन है, फर्ज कफाया है बिल्कुल, फर्ज कफाया है तो कुछ लोग कर रहे हैं तो दूसरे लोग बड़ी जिम्मा माने जाएंगे कि नहीं माने जाएंगे। सब लोग मतलब उसी मैदान ही में कूद पड़े, सारे लोग एक ही काम करें और सारा काम छोड़ दें। नहीं नहीं वो तो दरस तदरीस का काम भी और कुरान हदीस की तबलीग और इशाअत भी वो भी जरूरी है, लेकिन दीन के ऊपर चलना वो है। अब ये तो अपने अपने गिरोहों के अमीरों के ऊपर चला रहा है, उन्हीं की आवाज लगवा रहा है बस। हाँ तो भाई वही कह रहा हूँ कि है उनके जो है बहुत सारे काम जो है सुनने में जो आते हैं, लेकिन अब ये हुक्म लगाना कि जो है उनसे मुरीद नहीं हुआ जा सकता है, शरीर तौर पर मुरीद होना जायज नहीं है, तो उसी वक्त हो सकता है। निजाम ने कुरान नाफिज करने के लिए बात नहीं करते कि कुरान का निजाम कैसे नाफिज हो। हम कुरान और हदीस की रोशनी में आप जो है ये बात नहीं करते वो बात नहीं करते इसमें और इनकार करते हैं, दोनों में फर्क है। एक आदमी नमाज नहीं पढ़ता है जिंदगी ऐसी गुजार दिया, फर्ज मान रहा है ना, फर्ज मानना यही नजात देंगे है, जिंदगी भर एक पैसा जकात नहीं दिया, एक रमजान का रोजा नहीं रखा, लेकिन फर्ज मान रहा है इनकार नहीं कर रहा है, तो आप उसके इस्लाम का इनकार नहीं कर सकते। असल चीज जो नाजी है जो निजात दहिंदा है वो एतकाद है आदमी का, ठीक है, बिल्कुल, बिल्कुल। अमल से उसका कोई ताल्लुक नहीं। जी हाँ अगर इनकार करे और जुबान पे लाए
ऐसा इल्तजाम करे कि भाई मैं ये कहता हूँ कि हमारे ये पीर साहब जो है हुजूर से मुआज़ल्ला अफजल हैं, या ये कहे कि उनके बाल जो है मुआज़ल्ला हुजूर के बाल के बराबर हैं या उससे अफजल हैं, अगर ये जुबान पे ला रहा है तब तो उसकी कुफर में जरा बराबर शुभा ही नहीं। लेकिन अब यह है कि ऐसा तर्ज अमल इख्तियार किया जा रहा है जिससे बाज लोग ये नतीजा निकाल सकते हैं या निकालते हैं, तो ये लोगों का अपना फहम है। वो आदमी तो इसको नहीं ना मान रहा है और तस्लीम नहीं कर रहा है ना। अब हजरत हम तो आपसे सिर्फ मुअद्दबाना इल्तिमास कर सकते हैं कि अज़हरी मियां ने खुले तौर पे तर्दीद की, अल्लामा अरशदुल कादरी साहब ने जो है तर्दीद की, अपनी ताईद की थी, फिर उस ताईद को वापस लिया है। तो आप अगर कुरान और हदीस की रोशनी में देखें तर्दीद कर दें, बस लोगों को फायदा पहुंचेगा। बात नहीं समझ रहे, हम कहां ताईद करते हैं, लेकिन अब यह है कि हम जैसे तर्दीद के लिए हमारे पास सबूत चाहिए ना। जी जी। तो अब सबूत शरई अगर फराहम हो जी जी इस बात पर कि भाई उनसे कोई जो है गुमराही वाली बात है या कोई कुफर वाली बात है, शरई सबूत हो तो उस पर दिया जाएगा। जैसे ये किताब उन्होंने खुद ने लिखी, इलियास सत्तारी ने, वो सबूत मैंने आपको पढ़ के सुना है। क्या चीज ये अभी जो मतलब किताब का मैंने हवाला के साथ आपको पढ़ के सुनाया। हाँ। तो वो क्या सबूत नहीं है ये? क्या उसमें लिखा है? ख्वाब वाला वाकया, ख्वाब वाला भी और भी बहुत सारी चीजें लिखी हुई हैं। हाँ बहुत सारी चीजें, लेकिन अब वही चीज है कि ख्वाब तो भाई ख्वाब को वो कहाँ वो ख्वाब देखने वाला मान रहा है कि नहीं वो हुज्जत शरिया है या फैजान सुन्नत किताब है। हाँ हाँ ठीक है, फैजान सुन्नत तो उसमें ख्वाब तो आदमी बहुत कुछ देखता है, तो उसको वो थोड़ी कह रहा है कि भाई नहीं ये किताब सुन्नत से साबित शुदा चीज के दर्जे में। अब हजरत इस वक्त जो है कुरान और हदीस का आदमी जबान पे भी नहीं लेके आ रहा, फैजान सुन्नत दावत इस्लामी की तबलीगी जमात की फलानी लोग पूरी उम्मत को जो है बस एक उसमें धकेल रहे हैं। यही चीज है, आप मैं बार बार कह रहा हूँ दोनों में फर्क है। जी ठीक है, वो फैजान सुन्नत का बहुत ज्यादा वो करते हैं, लेकिन ये क्या कहते हैं कि तुम कुरान ना पढ़ो या हदीस ना पढ़ो, उसका हवाला तो नहीं देते ना हजरत। किसका? तो मान लीजिए, अरे भाई फैजान सुन्नत में क्या जो है हवाले नहीं है, कुरान सुन्नत की बातें नहीं। हाँ ये कि उसमें जो है इस तरीके ख्वाब वगैरह जो है जो नहीं दर्ज होना चाहिए था, नहीं दर्ज करना चाहते, ये चीजें भी दर्ज कर दी गई, लेकिन क्या उसमें जो है मतलब किताब सुन्नत की बातें नहीं है क्या? है ना बिल्कुल, उसी के उसमें तो ये लोग ज्यादा शिकार कर रहे हैं, एक आवाम को जो है गुमराह कर रहे हैं ज्यादा बड़े पैमाने पे, तो क्योंकि इस्लामी लबादा ओढ़ के। हाँ तो ठीक है, अगर भाई उम्मत को नुकसान पहुंच रहा है तो उसकी तरदीद के लिए और आपसे जो बंद पड़े या हमसे जो बंद पड़े उसकी काट करनी चाहिए, और यह है कि आवाम को उससे फेरना चाहिए, और यह है कि ये मतलब जो एक तरीका बनता जा रहा है कि लोगों का ज्यादा रुझान उसी तरफ हो और दीगर चीजें ना हो, तो इसके लिए तदबीर होनी चाहिए, करनी चाहिए और कोशिश होनी चाहिए। वो तो है, अच्छी बात है, माशाल्लाह बेहतर। हजरत एक मिनट और लूं आपको, सफा नंबर 27 पे दावत ये फैजान सुन्नत में ये लिख रहा है, दूसरी बार का वाकया है कि मेरी फूफी जान जो हमारे साथ ही रहती हैं और अमीर अहले सुन्नत मोहम्मद इलियास कादरी से बैठ हैं, जब उन्हें मालूम हुआ कि अमीर अहले सुन्नत टीवी और VCR के सख्त मुखालिफ हैं, इसलिए उनके दिल में भी ये जज्बा पैदा हुआ कि मुफ्ती साहब की नापसंदीदा चीज घर में नहीं रहनी चाहिए, लिहाजा उन्होंने टीवी के सब तार वगैरह काट डाले, और ये सोचते हुए कि जब ये आलाए गुनाह है तो फिर इसका बेचना भी गुनाह है, कुकर खाली होगा, लिहाजा इसको स्टोर रूम में डलवा दिया। वो जुमे का रोज था, उसी रोज दोपहर को जब मैं लेटी और मदीने की धूल का मुताला करने लगी, मेरी आंख लग गई, फिर किस्मत ने बावरी की और मैं दूसरी बार मदनी सरकार के दीदार फैज आसार से मुशर्रफ हुई। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
खुश होकर फरमा रहे थे, आज मैं बेहद खुश हूँ कि तुमने मेरे बहुत बड़े दुश्मन टीवी को निकाल दिया है, लिहाजा मैं तुम्हारे घर आया हूँ। सुनो, मेरे गुलाम मोहम्मद इलियास कादरी को मेरा सलाम कहना और उनको इस तरह की तहरीर भेजना। अब मदनी चैनल हर घर के अंदर पहुंचा दिया उन्होंने, टीवी खराब थी, सगी फुकी तो ख्वाब देखा था। अब आप बताइए क्या किया जाए। अब उन लोगों का पलटी मारना जो है और अपने मौके से मुनहरिफ होना वो तो सब जानते हैं। शुरू में मतलब ये लोग बहुत तर्दीद करते थे टीवी के खिलाफ जो है बयान और ना जाने क्या क्या थे, जब से इनका चैनल चला है तब से तो उसके खिलाफ जो है मतलब जो पुराना इनका रवैया था उस पुराने रवैये को पूरे तौर पर तब्दील कर लिया है और अब जो है तरह तरह की बातें उसके अब फेल का कदार नहीं, तहरीर ही तो लिखा है इन्होंने किताब में अपने हाथ से। हाँ हाँ बिल्कुल है, कोलो फेल का कदार, हाँ मतलब है काबिल मुआखजा, लेकिन अब फिर भी जो है मुआखजा ही के काबिल है, उसमें मतलब कोई ऐसी बात नहीं जिस पर आप हुक्मे कुफ्र लगा सकें। ठीक है, शुक्रिया साहब आपका बहुत बहुत, लोगों तक हजरत की आपका पैगाम पहुंचा दें हम अगर आपकी इजाजत हो तो। मैं ये पैगाम क्या पहुंचाएंगे जो है मतलब हजरत रहनुमाई और रहबरी आप जैसे लोगों की हजरत बहुत जरूरी है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।